साउंड प्रेजेंट करता है एक दमदार वाइब्रेशन बेस सुसोबोन रीमिक्स के साथ बी केयरफुल। सोना साउंड प्रेजेंट किस गांव का है जी? वसुदेव बेरिया से। अरे बाबा, आपको पता है जब ये बजाता है तो लोगों की भीड़ लग जाती है और पापा जी दुश्मनों की तो फंस जाती है। हमारे सामने तो हर औकात हवा हवाई है। मेरे डीजे की आवाज सुन ले बेटा, ये तेरे बदहजमी की दवाई है। सोना साउंड प्रेजेंट झुकेगा नहीं। सोना साउंड प्रेजेंट वसुदेव बेरिया से। हमें ऊंची आवाज सुनना भी पसंद नहीं। हमारे सामने जो ऊंची आवाज में बोलता है उसकी आवाज हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दी जाती है। सोना साउंड प्रेजेंट वसुदेव बेरिया से।